महाराष्ट्र के बुल्ढाना में बावनीर गांव में देवी के विसर्जन जुलूस पर पथराव, 20 से 25 लोग घायल। फिलहाल गांव में काबू में हालात। बरेली हिंसा के आरोपी पर बुलडोजर एक्शन जारी। डॉक्टर नफीस के बारात घर पर आज भी बुलडोजर से कार्रवाई। बरेली में बवाल करने वाले अब तक 83 लोग गिरफ्तार। यूपी के संभल में निकाली गई पीडीए की साइकिल यात्रा। बदायूं ने समाजवादी पार्टी सांसद आदित्य यादव साइकिल यात्रा में हुए शामिल। प्रदेश सरकार पर लगाया तानाशाही का आरोप। बाबा चैतन्यानंद मामले में एक और नया खुलासा। बाबा का प्रधानमंत्री कार्यालय का फर्जी पहचान पत्र, शिकागो यूनिवर्सिटी की मास्टर्स ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन की फर्जी डिग्री बरामद। बीजेपी के चुनाव प्रभारी धर्मेंद्र प्रधान ने जीतन राम मांझी से की मुलाकात। करीब 30 मिनट तक हुई बैठक। सीट शेयरिंग को लेकर हुई चर्चा। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कार्यकर्ता संवाद में पिछली सरकार पर साधा निशाना। कहा, पिछली सरकार में था डर का माहौल, ना तो पढ़ाई थी और ना ही बिजली सड़कें थी। जेडीयू नेता नीरज कुमार ने तेजस्वी यादव को दिया जवाब। कहा, सीएम नीतीश ने सामाजिक राजनीतिक स्वास्थ्य को ठीक किया। कोई ऐसा पैदा नहीं हुआ जो नीतीश कुमार के खिलाफ साजिश करे। समस्तीपुर में अब बीजेपी के रोसड़ा विधायक वीरेंद्र कुमार पासवान के विरोध का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। छात्रों ने जमकर की नारेबाजी, माहौल को भांपकर निकले विधायक।